अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और कैसे जा रहे हैं सबके रोज़े? कैसा जा रहा है आप सबका रमज़ान? प्लीज़ बताइएगा कमेंट में। तो हमारा तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा है। 15 रोज़े हो भी गए हैं और पता भी नहीं चला, इतना बिजी टाइम गुजर रहा है। और मज़ा भी आ रहा है रमज़ान में, लेकिन टाइम बहुत जल्दी गुजर रहा है। और ये अफ्तार का टाइम है, बच्चों को लेके हम बाहर गए हुए थे। ये कुछ मिक्स पकोड़े मैं बना रही हूँ, कुछ मैंने आलू के बनाए हैं, कुछ ये बॉयल एग के पकोड़े हम बनाते थे पाकिस्तान में भी, तो उस तरीके से बना रही हूँ। तो ये अब सहरी का टाइम है। ये फ्यू डेज़ की है वीडियो। मैंने अंडे कोफ्ते बनाए थे और साथ में अपने लिए रोटी बनाई है। कोई पराठा नहीं, आज दिल कर रहा था खाने को। तो ये अब शाम का टाइम है, तो मैंने सोचा कि मैं चिकन ब्रोस्ट का ये जो मसाला है ट्राई करती हूँ। मैंने कभी भी ट्राई नहीं किया था, तो जो इसकी रेसिपी थी उसे फॉलो करके ही मैंने अब बनाया है। चिकन को बॉईल कर लिया और इसमें अब हमारे लिए तो इतना ही इनफ होगा, तो मैंने इसीलिए इसमें कम मसाला ऐड किया है। लेकिन उसके ऊपर तो आई थिंक 1 kg या तो फिर 1.5 kg का लिखा हुआ था शायद। तो लेकिन मैंने इतना ज़्यादा उसमें मसाला ऐड नहीं किया, क्योंकि मेरे पास चिकन तो थोड़ा ही था। तो हाफ पैकेट किया था। बना तो बहुत अच्छा था, लेकिन ये था कि इसमें सॉल्ट और पेपर जो था वो थोड़ा कम था। तो अगर आप लोग भी कभी ट्राई करें तो हाफ पैकेट रमज़ान में तो रोज़े में नहीं समझ आता कि कैसे चेक करें, तो इसीलिए मैं चेक नहीं कर सकी थी नमक मिर्च वगैरह। तो या तो अपना मसाला भी ऐड कर सकते हैं, या ब्लैक पेपर सॉल्ट भी ऐड कर सकते हैं, या चिली फ्लेक्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन मेरे तो बच्चों ने भी खाना था, तो मैंने फिर मुझे पता नहीं था इसके मसाले के बारे में, तो मैंने तो बस इतना सा ही ऐड किया। और वेदर बहुत ही अच्छा हुआ था, टेम्परेचर 22 था। तो हम लोगों ने सोचा बच्चों को लेके ज़रा बाहर चले जाते हैं थोड़ी देर के लिए। तो ये मेरी बेटी है। 22 टेम्परेचर है, लेकिन बीच में हवा भी चलने लग जाती है, क्योंकि सूरज नहीं है तो बादल ही है। तो बीच में जो है, और रात में बारिश भी आई थी, तो इस वजह से ये वेट वेट भी आपको लग रहा होगा नीचे सारा जो है। तो ये मेरी बेटी आपको हेलो कर रही है। और ये अब हम लोग निकले थे बच्चों को लेके, थोड़ी देर पार्क गए थे और थोड़ी सी कुछ 1-2 चीज़ें लेनी थी। ये फ्यू डेज़ के मेरे क्लिप्स हैं। तो रमज़ान में तो पता है मैं रिकॉर्डिंग तो कर लेती हूँ, लेकिन अपलोड और एडिट करके उसे अपलोड करना बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए। तो आज मैंने सोचा कि क्यों ना टाइम निकाल के तो मैं कुछ जो क्लिप्स हैं उनको एडिट करके तो अपलोड कर दूँ। ये एक हम मॉल में गए थे, तो वहाँ की जो पार्किंग थी, तो वहाँ से मैंने ये एक क्लिप लिया था। बहुत ही अच्छा व्यू लग रहा था, बहुत ही प्यारा व्यू लग रहा था। तो मैंने सोचा क्यों ना इसे रिकॉर्ड कर लूँ और आप सबके साथ भी शेयर करूँ। तो वेदर भी अच्छा था और व्यू भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। और इसके साथ जब हम घर आ गए थे तो अफ्तारी का टाइम था। ये समोसे मैं फ्राई करूँगी। ये जो रोस्ट को मैंने मैरिनेट करके रख दिया था, फ्रिज में रखना है उसे, उसके ऊपर तो यही लिखा हुआ था, मैं फ्रिज में रख गई थी। और ये मैंने आलू मेथी बनाई आज सहरी के लिए। तो साथ में मैं बच्चों के लिए चिप्स फ्राई कर रही हूँ। तो क्योंकि वो तो समोसे वगैरह दिल करे तो खा लेते हैं, नहीं तो नहीं। तो अब ये मैं जो है मैंने समोसे कर लिए हैं फ्राई, चिप्स भी मेरे हो गए हैं। और अफ्तार का टाइम भी बस करीब ही है, तो बस मैंने ये रोस्ट जो है अभी से डाला है फ्राई के लिए। तो वैसे तो चिकन गला हुआ है, क्योंकि बॉयल है चिकन, तो वो गला हुआ है। बस ऊपर से ही इसको कलर देना है आपने, और जो उसका मसाला है उसी को जस्ट पकाना है। बना तो बहुत अच्छा था, लेकिन बस वो जो मैंने आपको बताया कि सॉल्ट और पेपर थोड़ा कम था। तो नेक्स्ट टाइम जब मैं बनाऊंगी तो शेयर करूंगी आपके साथ। तो इसमें मैं खुद से कुछ मसाला ऐड करूंगी। तो ये साथ में कलरफुल सी चाट थी, तो इसकी भी थोड़ा सा मैंने क्लिप बना लिया। तो इसमें कीवी है और एप्रिकॉट, बनाना, एप्पल और पियर्स हैं। तो बड़ी ही कलरफुल सी लग रही थी, तो मैंने इसकी भी थोड़ी सी वीडियो बना ली है। तो मैं डिफरेंट वे से ही बनाती हूँ, कभी तो बड़े बड़े इस तरह स्लाइस कर लेती हूँ, कभी छोटे स्लाइस काट लेती हूँ, जिस तरह भी ठीक लगे। और ये मेरा रोस्ट वगैरह तैयार है और अफ्तारी का टाइम बस करीब ही है। तो
ये बस मेरी सारी चीज़ें जो है बन गई हैं, चूल्हा मैंने बंद कर दिया। तो ये बस अब जो है अफ्तार का टाइम हो रहा है। तो ये बच्चों के लिए मैं प्लेट्स बना रही हूँ। अभी जो है 3-4 मिनट हैं अफ्तार में, लेकिन बच्चे कहाँ वेट करते हैं, आपको तो पता ही है। तो बस उनके लिए मैंने सोचा पहले प्लेट बना के इन्हें दे देती हूँ, तो ये लोग तो खा ले। तो अब जो है इनको प्लेट बना रही हूँ दोनों के लिए। तो साथ में ये रोस्ट है और चाट है, और आज ये गुलाब जामुन है जो मेरे हस्बैंड लेके आए थे, और खजूरें हैं, और साथ में सिंपल पानी है। और ये सहरी का टाइम है, तो वही आलू मेथी जो मैंने बनाई थी, तो वो अब सहरी में पराठे के साथ खा रही हूँ। ज़्यादा तो पराठा नहीं खाती, लेकिन ये है कि आलू मेथी के साथ तो मुझे शुरू से ही पराठा पसंद है, और हम लाइक भी करते हैं सब। तो फिर मैंने पराठा ही बना लिया अपने लिए भी। तो आज ये नेक्स्ट डे की वीडियो है। तो ये मेरी बेटी और बेटा है, साइकिलिंग बाहर कर रहे थे, मैं चला रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ी सी वीडियो बना लूँ। असर की नमाज़ पढ़ के हम लोग बाहर निकल आती हूँ, इनको बच्चों को भी थोड़ी देर बाहर निकाल देती हूँ कि थोड़ा सा प्ले कर लें। और ये उससे अगले दिन की वीडियो है। हम लोग ग्रॉसरी करने के लिए गए थे, बेटी को स्कूल से लिया था, और उसके बाद जो है हम ग्रॉसरी करने के लिए गए थे। वीकली ग्रॉसरी थी, जो रूटीन की चीज़ें होती है, नाश्ता वगैरह और ऐसी चीज़ें तो कोई नहीं ज़्यादा ले रहे, क्योंकि सबका ही रोज़ा होता है। तो बस बच्चों के लिए ही कुछ चीज़ें लेनी होती हैं, और या फ्रूट होता है जिसकी चाट बनती है। तो आज मुझे ब्रेड भी लेनी थी, क्योंकि मैंने सैंडविच, एग मायोनीज सैंडविच बनानी है। तो कभी मैं चिकन मायोनीज और बॉयल एग भी उसमें ऐड कर देती हूँ, कभी जस्ट मैं क्विक करना हो तो चिकन ना हो तो फिर मैं खाली एग और मायोनीज डाल के तो एग मायो सैंडविच बना लेती हूँ। तो ये बच्चों के लिए चिप्स वगैरह और ये अपनी पसंद से ही बस वो ले रहे हैं। तो वैसे तो हमारे घर में बहुत ज़्यादा बिस्किट आते हैं, तो लेकिन ये है कि अब रमज़ान है, तो बस बच्चे ही अपनी पसंद से उठा रहे हैं कि उन्हें कौन से चाहिए। तो ये मेरी बेटी ने उठा लिया अपनी पसंद का। और ये पानी हम मिनरल ही यूज़ करते हैं। छोटी बोतल्स मैं अपनी बेटी के स्कूल के लिए लेती हूँ, और बड़ी वाली जो है वो घर में यूज़ के लिए। तो ये अब वो आगे देख रही है कि उसे और क्या चाहिए। तो ये मेरे हस्बैंड को केक चाहिए था। ये एक बहुत ही मज़े का वो चेरी और किशमिश का लोफ होता है, बहुत ही मज़े का होता है। तो चाय के साथ बहुत अच्छा लगता है, तो अफ्तारी के बाद थोड़ा सा खा लो चाय के साथ तो अच्छा लगता है। तो वो उन्होंने उठाया। और ये जो है मीठी ब्रेड मैंने ली है, ये बहुत ही मज़े की होती है। जैसे पाकिस्तान में एक मीठी ब्रेड मिलती थी, शायद बनीज वालों की होती थी या किसकी, मुझे याद नहीं है। तो बहुत ही टेस्टी होती थी। तो वो उसके जैसा ही टेस्ट है, मिलता जुलता। और पाकिस्तान में भी हम फ्रेंच टोस्ट मीठी ब्रेड के बनाते थे, बहुत अच्छे बनते थे। और इसके भी फ्रेंच टोस्ट जो है बहुत अच्छे बनते हैं। और ये सिर्फ एलडी में ही मिलती है और दूसरे स्टोर्स में नहीं मिलती। तो एलडी जब भी आते हैं तो मैं लाजमी उठा लेती हूँ। तो अब ये मेरी बेटी जो है स्ट्रॉबेरीज देख रही है। मैंने उसे कहा कि अभी तो यहाँ बहुत खट्टी हैं और सबको ही खांसी आ रही है, मेरा भी गला भी कुछ ठीक नहीं हुआ। शेक तो पी लेते हैं स्ट्रॉबेरी का, लेकिन खाने वाली तो अभी बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही खट्टी है। तो अब ये जो मेरे हस्बैंड है वो बनाना वगैरह उठा रहे थे, और मैं भूल गई थी कि मेरा कैमरा ऑन ही है। मैं यहाँ पे भूल गई भी थी, और मेरे हाथ में ही था कैमरा। तो मैं उनसे बातें करने लग गई थी, और इतने में मुझे याद आया कि मेरा तो कैमरा मैंने ऑन किया हुआ है और वीडियो बन रही है। तो फिर मैं आगे गई और थोड़ी सी वीडियो बनाई। और बस यहाँ के बाद ये जो है मैंने यहाँ से एग भी लिए थे, और जो ज़रूरत की चीज़ें थी सारी उठा ली थी। एग जो है सम टाइम बच्चे खा लेते हैं नाश्ते में, और ऐसे तो कोई यूज़ नहीं हो रहे। और सम टाइम अफ्तारी सहरी में भी बना लेती हूँ। तो ये अंडे भी रख लिए हैं, बच्चों ने चिप्स वगैरह भी अपनी पसंद के उठा ली हैं जो उन्हें चाहिए था। तो चीनी भी मैंने ले लिया, हम ब्राउन शुगर यूज़ करते हैं। और बस अब हम वापस घर जा रहे थे, तो यहाँ एक बहुत ही खूबसूरत घर आता है रास्ते में। तो ये रेलवे ट्रैक भी आता है रास्ते में, ओल्ड सा है काफ़ी, और
इसके बाद यहाँ एक घर आता है, बहुत ही खूबसूरत सा है, बहुत ही उन्होंने डेकोरेशन की हुई है। कपल शायद कोई रहता है वहाँ पे, काफ़ी एज के हैं वो, और उन्होंने बहुत ही प्यारा गार्डन जो है सेट किया हुआ है। तो अक्सर गुजरते हुए बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज सोचा मैंने क्यों ना उसकी थोड़ी सी वीडियो बना लूँ। और जब हम वहाँ पहुँचे तो वो लोग बाहर ही खड़े थे, तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगा, मैं रुक गई। तो उन्होंने कहा नहीं आप बना लें वीडियो। तो मैंने कैमरा साइड पे कर लिया था। तो लेकिन फिर उन्होंने कहा कि नहीं आप बना लें वीडियो, तो आप बना सकते हैं। तो फिर मैंने बनानी शुरू की वीडियो। तो बहुत ही प्यारा उन्होंने ये डेकोरेट किया हुआ है, बहुत ही प्यारा लगता है। और जब समर आता है तो फ्लावर्स भी बहुत ही ज़्यादा लगाए होते हैं उन्होंने। ये मैंने पियर ली थी, और पॉपकॉर्न मेरी बेटी ने उठाए। ये वही केक है, एग है, टमाटर है, कीवी है। और ये जैसे पाकिस्तान में तोरई होती है, तोरी की तरह पकती हैं, इसीलिए मुझे अच्छी लगती है, मैं उठा लेती हूँ। ये वाली ब्रेड का मैं आपको बता रही थी, मीठी जो एलडी में मिलती है, 2 ब्रेड मैंने सादी वाली ली है। और ये मैंने मैकरोनीज 2 पैकेट उठाए हैं। और क्योंकि अफ्तारी में भी सम टाइम बना लेती हूँ, और कभी बच्चे कहें तो उनको भी बना देती हूँ। तो ये ब्राउन शुगर है, ये बच्चों ने अपने कुकीज़ और बिस्किट कुछ लिए हैं। ये चिप्स और ये जो स्नैक बार है बच्चों के, वो उन्हें पसंद है, उन्होंने खोल लिए थे गाड़ी में ही, बल्कि खाए थे। तो इसके साथ ही जो है मैं भूल गई थी, दूध फ्रिज में था, योगर्ट फ्रिज में थी, पानी भी रख दिया था स्टोर में, और बाकी चीज़ें जो थी वो मैंने रख दी थी। तो वो मैं, और बनाना वगैरह भी मैंने उठा दिए थे, मैं भूल गई थी उन्हें रखना। और ये बस अब ये नेक्स्ट डे का एक और दिन का थोड़ा सा है। तो इसी के साथ ही व्लॉग को ख़त्म करूँगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।